आज के मिनी ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है मॉर्निंग से। मेरे उठने से पहले सासू माँ ने यहाँ पर गाय को बाहर बांध दिया था। इतने में मैं भी चली गई थी नहाने के लिए। नहाने के बाद जब रूम पे आए तो आज काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो रहा था, क्योंकि ना जब भी पहाड़ों में बारिश होती है तो ठंडा हो ही जाता है। रात को काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई और आज भी मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुआ था। ऐसे ही लग रहा था जैसे कि दिन भर बारिश ही रहेगी। इतने में मैंने अपने बाल ऐसे ही पीछे खुले छोड़ देते, क्योंकि ना गीले बाल तो मुझसे बनते हैं नहीं जब तक ये अच्छे से सूख न ले। उसके बाद मैं भी चली गई थी किचन में जाके सबके लिए मैंने यहाँ पर चाय बनाया। चाय पीने के बाद बाहर को देखा तो काफ़ी ज़्यादा बारिश लग गई थी। गाय को भी यहाँ पर ठंडा हो गया था। मॉर्निंग से ही हाल है तो पता नहीं जब दिन भर कितना ही बारिश रहेगा। खैर काम तो करना ही हुआ, बारिश हो या धूप। मैं भी लगी थी अपने कामों पर, कपड़े धोने में। कपड़े तो मैंने नीचे वाले छत में भी डाल दिए थे, फिर आई मैं ऊपर वाले छत में कपड़े डालने के लिए। कपड़े तो क्या ही सूखेंगे क्योंकि दिन भर तो बारिश ही है। इतनी में मेरी नज़र पड़ती है यहाँ पर मैंने फूलों के पेड़ लगाए थे, तो वो भी टूटा तो नहीं था, नीचे करके झुक गया था। लकड़ी के सहारे से तो मैंने इसको ऊपर ही कर लिया था।